दोस्तों अगर आपको कफ़ रहती है ना, ये रेशे वाली हो या शादी हो और रात के वक्त में ज़्यादा हो, तो आप लोगों ने क्या करना है, 1 कप पानी लेना है, उसको किसी भी पतीले वगैरह में किसी भी चीज़ में डाल के उसमें 1 अदरक का टुकड़ा लेना है, उसके छोटे छोटे टुकड़े करके ना उस पानी में डाल लेना है और 3-4 ना क्लोव जो होती हैं वो उस पानी में डाल देनी है। फिर उसको आपने ना बॉयल करना है, इतना ज़्यादा बॉयल करना है कि वो जो 1 कप पानी का ना वो आधा कप रह जाए। फिर उसको आपने कप में डाल के और आधा चम्मच या 1 चम्मच शहद का डाल के उसको मिक्स करके पी लेना। आपको बहुत अच्छी नींद आएगी और खांसी भी दूर हो जाएगी।